दोस्तों, आज की ये हेल्थ टिप बहुत ही काम की है और हर किसी को इसके बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको गले में पुरानी खांसी, दर्द, खराश या जलन की समस्या रहती है, तो ये घरेलू उपाय आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। सबसे पहले एक नींबू लें और उसे बीच से काट लें। अब इसे कुछ देर गैस पर भून लें, जब तक उसका रस थोड़ा गर्म न हो जाए। इसके बाद नींबू पर थोड़ा सा नमक और काली मिर्च पाउडर डालें। अब इस नींबू को धीरे धीरे चूसें। ऐसा माना जाता है कि इससे गले की खराश, दर्द और पुरानी खांसी में जल्दी आराम मिल सकता है। लेकिन ध्यान रहे, अगर समस्या ज्यादा गंभीर हो या लंबे समय से बनी हुई हो, तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें। ऐसी ही और हेल्थ टिप्स के लिए हेल्थ टिप्स चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।